अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं डॉक्टर सोबिया इफ्तिखार। मैं एक होम्योपैथिक फिजिशियन हूं एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक स्नीजिंग है, यानी कि छींके आना। एक आध छींक आना तो नॉर्मल होता है, लेकिन अगर आपको मुस्तकिल छींके आती रहें तो इसका मतलब है कि आप किसी न किसी चीज़ से या तो आपको एलर्जी हो रही है या और कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपको छींकें आ रही हैं। तो हम इस वीडियो में देखेंगे कि वो क्या क्या रीज़न है जिसकी वजह से हमें स्नीजिंग होती है और उसमें क्या क्या सिम्टम्स आती हैं और उसके क्या रीज़न हो सकते हैं। और इसके अलावा होम्योपैथिक मेडिसिन भी मैं आपको बताऊंगी कि वो आपको किस तरह हेल्प कर सकती हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि स्नीजिंग क्यों होती हैं। जब हमारी नाक की अंदरूनी लाइनिंग यानी कि म्यूकस मेम्ब्रेन में इरिटेशन होना शुरू हो जाती है तो हमें छींकें आती हैं। या नोज़ में जब इरिटेशन होती है तो उसके नतीजे में नाक और मुंह से एयर स्नीजिंग की सूरत में पास होती है, और अगर ये मुस्तकिल होती रहे तो ये नज़ला और ज़ुकाम का भी सबब बन सकती हैं। साइन एंड सिम्टम्स देखते हैं कि क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स आते हैं जब आपको स्नीजिंग होती है। रनी नोज़ हो जाती है, नोज़ और आइज़ में से आपके पानी निकलने लग जाता है। इसके अलावा आइज़ और नोज़ रेड हो जाती हैं। छींक छींक कर आप बहुत वीकनेस फील करते हैं। आपके जितने ऑर्गन्स होते हैं उनमें भूखन भी पाई जाती है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा छींकने से हेडेक हो जाता है। तो इस तरह की सिम्टम्स देखने को मिलती हैं। अब रीज़न देखते हैं कि क्या क्या रीज़न हो सकते हैं स्नीजिंग के। तो सबसे पहले तो यही है कि एयर पोल्यूशन या गर्दो गुबार की वजह से हमें बहुत तेज़ी से छींकें आने लग जाती हैं। लेकिन ये छींकें उन्हीं लोगों को सबसे ज़्यादा आती हैं तो जिनका इम्यूनिटी सिस्टम थोड़ा वीक होता है। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा स्मेल से भी छींकें आने लग जाती हैं, जैसे परफ्यूम से। कुछ लोगों को ठंडे मशरूबात, कोल्ड ड्रिंक्स से भी छींकें आने लग जाती हैं। तो ये कुछ रीजंस हैं। अब मैं आपको कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन और उनकी सिम्टम्स बताऊंगी, तो आपको अपने सिम्टम्स से मैच करके ये आपको अपनी दवा सिलेक्ट करनी है। सबसे पहली मेडिसिन हिस्टानाइन है। हिस्टानाइन को हम उस वक्त यूज़ करते हैं अगर आपको गर्दो गुबार, पोल्यूशन की वजह से और बहुत ज़्यादा परफ्यूम की स्मेल्स की वजह से आपको छींकें आने लग जाएं, तो आप हिस्टानाइन 200 में लेंगे। इसकी 2 ड्रॉप्स सुबह और 2 ड्रॉप्स शाम को डायरेक्ट टंग पर। अगर आपको डस्ट एलर्जी है तो आप जस्टिशिया ले सकते हैं। जस्टिशिया को आप 30 पोटेंसी में लेंगे, 2 ड्रॉप्स 3 टाइम्स अ डे डायरेक्ट टंग पर। अगर आपको गर्म कमरे में आगने से छींकें आना शुरू हो जाती हैं और आप जब ओपन एयर में जाते हैं तो आप अपने आप को बेहतर फील करते हैं, तो आप इलियम सीपा लेंगी। इलियम सीपा को आप 30 पोटेंसी में लेंगे और उसके भी 2 ड्रॉप्स सुबह दोपहर शाम डायरेक्ट टंग पर लेंगे। अगर आप बाहर गए हैं और ठंडी हवा लग गई है तो फिर आप उसमें एकोनाइट यूज़ करेंगी। उस ठंडी हवा लगने की वजह से अगर आपको छींकें आ रही हैं तो आप फ़ौरन एकोनाइट यूज़ करें। एकोनाइट को आप 1-1 घंटे से भी यूज़ कर सकते हैं, 2 ड्रॉप्स डायरेक्ट टंग पर। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम स्टार्ट हो गया है और उसकी वजह से आपको छींकें आ रही हैं तो फिर आप सबाडेला लेंगी। सबाडेला भी आप 30 पोटेंसी में लेंगी, 2 ड्रॉप्स 3 टाइम्स अ डे डायरेक्ट टंग पर। अगर बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हैं, आइज़ में बहुत आपको जलन फील हो रही है और नाक से पानी बह रहा है, तो आप यूफ्रेशिया लेंगे। इसको भी 30 पोटेंसी में लेंगे, 3 टाइम्स अ डे, 2 ड्रॉप्स डायरेक्ट टंग पर। अगर आपको नज़ला हुआ है और येलो कलर का या लाइट ग्रीनिश डिस्चार्ज है, उसके साथ छींकें भी हैं, तो फिर आप कालीबाइक्रोमियम 30 पोटेंसी में लेंगे, 2 ड्रॉप्स 3 टाइम्स अ डे डायरेक्ट टंग पर। अगर वेदर चेंज की वजह से आपको नज़ला ज़ुकाम और ठंड का असर बहुत ज़्यादा हो जाता है तो आप सोराइनम 200 में लेंगे। सोराइनम की आप सिर्फ 1 डोज लेंगे मॉर्निंग में, 2-3 ड्रॉप्स डायरेक्ट टंग पर। अब सिर्फ वीकली लेंगे इसको आप, यानी हफ्ते में 1 दफ़ा। तो ये था हमारा आज का टॉपिक स्नीजिंग। आई होप सो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आप इन मेडिसिन्स को टाइमली यूज़ करेंगे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और इसके मुस्तकिल इस्तेमाल से इंशाल्लाह आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा भी पा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और अगर आपको किसी और डिज़ीज़ के बारे में कुछ आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब
सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।